दिस वॉज माई फर्स्ट सॉन्ग ऑनेस्टली. ये इकलौता ऐसा गाना है जिसको मैंने पहले गाने से मना कर दिया था. मुझे लगा था ये गाना मेरे लिए नहीं है, पर जब मैंने गाना गाया आई गॉट कन्विंस्ड. और एक बहुत ही बड़ा मेंटल बैरियर टूटा मेरे दिमाग से. मुझे लगता था मैं ऐसा गा सकता हूँ, ऐसा नहीं गा सकता. इस गाने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे ट्राई हर चीज़ करनी चाहिए. शायद उसी तरह मैं सीखूँगा. एक मुलाकात हो, तू मेरे पास हो, जीने की वजह तुम बनो बन के तू रह. बर मुझको मिला है तू, मिल गया मैं मुकम्मल हुआ. एक मुलाकात जरूरी है, जरूरी जिंदगी के लिए. हाँ मुलाकात है जरूरी जिंदगी के लिए. तुझे चूम लूं, चाहत सी होती है पास तू जो रहे, आहट सी होती है. मैं तुझे चूम लूं, चाहत सी होती है पास तू जो रहे, आहट सी होती है. मैं हूं क्या बस एक आधा आसमां, ना रख पाऊं फासला दरमियां. बनके तू रह बर मुझको मिला है तू, मिल गया मैं मुकम्मल हुआ. एक मुलाकात जरूरी जिंदगी के लिए. हाँ मुलाकात है जरूरी जिंदगी के लिए. थैंक यू. तो एक मुलाकात जरूरी है जिंदगी के लिए. ये गाना मैंने अपने करियर में बहुत लाइक दिस वाज द सेकंड सॉन्ग. ऑनेस्टली दिस वाज द फर्स्ट सॉन्ग जो मैंने डब करा था. इट वाज द सेकंड टू रिलीज. और दिस सॉन्ग हैड सम मैजिक. आई मीन ये वो पहला गाना जिससे आपने मेरी आवाज़ सुनी. ये वो पहला गाना जिसके बाद मुझे इतना मौका मिला कि मैं काम कर सकूं और बॉलीवुड में ज़्यादा से ज़्यादा गाने गा सकूं. और आई थिंक दिस वॉज द बिगिनिंग. और जो शुरुआत होती है वो हमेशा बहुत खूबसूरत होती है. इसी तरह मैं एक और गाना